हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप पर स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों आज मैं दोस्तों आपको सिनारेस्ट टैबलेट न्यू के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों ये टैबलेट के यूज़ करने से क्या बेनिफिट होगा, क्या फ़ायदा होगा। दोस्तों ये टैबलेट एक स्ट्रिप में कितना टैबलेट रहता है, दोस्तों उसको यूज़ कैसे किया जाता है, उसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों आइए देखते हैं सिनारेस्ट टैबलेट का कंपोजिशन क्या है। दोस्तों देखिए दोस्तों, सिनारेस्ट टैबलेट का कंपोजिशन क्या है। दोस्तों पैरासीटामोल IP 500 mg है। दोस्तों फिनोल्फेनामाइड हाइड्रोक्लोराइड IP 10 mg है। दोस्तों क्लोरोफेनामाइल माल्ट IP 2 mg है। दोस्तों ये था उसका कंपोजिशन। दोस्तों ये दोस्तों सेंट्रो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का इसको मैन्युफैक्चरिंग किया है। दोस्तों मतलब बनाया है। दोस्तों ये एक एंटी कोल्ड टैबलेट है। दोस्तों मतलब कि कोल्ड के कंडीशन में ये आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आइए जानते हैं ये टैबलेट किस कंडीशन में यूज़ करते हैं। दोस्तों ये टैबलेट एडल्ट डोजेस है। दोस्तों पीडियाट्रिक यूज ना करें। दोस्तों मतलब 15 से ऊपर साल के लोगों के लिए ये टैबलेट है। दोस्तों ये टैबलेट यूज़ किस कंडीशन में किया जाता है। दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, नाक से पानी बह रहा है, आँखों से आंसू आ रहा है। दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार है, गले में दर्द हो रहा है, गले में कफ जम गया है, आपको बहुत ज़्यादा सिर दर्द कर रहा है, तेज़ बुखार है। दोस्तों आपको गला में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया है, गले में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, आपको ड्राई कफ हो रहा है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है। दोस्तों इस कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों एक एंटी कोल्ड टैबलेट है। दोस्तों मतलब कोल्ड के कंडीशन में आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, सर्दी के कंडीशन में ये टैबलेट अच्छा काम करेगा। दोस्तों ये टैबलेट आपको आँख से आंसू आ रहा है, सिर दर्द कर रहा है, सिर चकरा आ रहा है, आपको बहुत ज़्यादा गले में दर्द हो गया है। दोस्तों ये इस कंडीशन में ये टैबलेट यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट यूज़ कैसे करेंगे। दोस्तों एडल्ट डोजेस दिन में 3 बार यूज़ कर सकते हैं, सुबह एक टैबलेट और दोपहर को एक टैबलेट और रात को एक टैबलेट। दोस्तों ये टैबलेट बुखार के कंडीशन में भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों मतलब आपको बहुत ज़्यादा बुखार हो गया है, तेज़ बुखार है, फीवर हो गया है, इस कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट दोस्तों आइए देखते हैं ये टैबलेट एक स्ट्रिप में कितना टैबलेट रहता है। दोस्तों देखिए एक स्ट्रिप में 15 टैबलेट रहता है। दोस्तों ये 3 पत्ता है। दोस्तों मतलब 3 स्ट्रिप है। दोस्तों देखिए दोस्तों एक स्ट्रिप में 15 टैबलेट आता है। दोस्तों उसका प्राइस भी देख लेते हैं, एक स्ट्रिप का कितना रुपया पड़ता है। दोस्तों देखिए दोस्तों एक स्ट्रिप का 92 लगभग पड़ता है, 91 80 पैसा पड़ता है, 80 पैसा पड़ता है। दोस्तों एक स्ट्रिप में ऐसा पैकेजिंग रहता है। दोस्तों ये प्रेग्नेंट लेडी भी ये टैबलेट यूज कर सकते हैं। दोस्तों जिस भी लेडीज़ प्रेग्नेंट है, दोस्तों प्रेग्नेंट के दौर पे ये टैबलेट भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट का कोई भी साइड इफेक्ट ना होगा, मतलब 1 महीना या 2 महीना या 5 महीना का प्रेग्नेंट है तो ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों प्रेग्नेंट के कंडीशन में भी ये टैबलेट यूज़ कर सकते हैं, बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। दोस्तों इस कंडीशन में भी ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों फुल्ली सेटिस्फाइड। दोस्तों सिनारेस्ट देखिए, दोस्तों यहाँ पे लिखा है सिनारेस्ट द नंबर 1 परचेस एंटी कोल्ड रेंज। दोस्तों सबसे जाना माना प्रोडक्ट है और अच्छा कंपनी का है। दोस्तों सेंट्रो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। दोस्तों ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाएगा। दोस्तों ला के यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट दोस्तों कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों ये टैबलेट का थोड़ा बहुत साइड इफ़ेक्ट है, लेकिन ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों ये टैबलेट फुल्ली सेटिस्फाइड कंपनी का बहुत पुराना ब्रांड है। दोस्तों ये खाने से आपको जैसे भी प्रॉब्लम है, दोस्तों ये एंटी कोल्ड टैबलेट कोल्ड के कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने कि जैसे भी बताया, जिस भी कंडीशन में ये टैबलेट बताए उसी कंडीशन से ये आप टैबलेट आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये टैबलेट का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों ये सेटिस्फाइड कंपनी का है। दोस्तों ये था दोस्तों सिनारेस्ट टैबलेट का बारे में जानकारी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।